हेलो दोस्तों, आज हम डिस्कस करेंगे हार्ट साउंड के बारे में। तो यहाँ पर हमारे चेस्ट रीजन में कुछ एरियाज दे रखे हैं। तो यहाँ पर हम जानेंगे किन किन एरियाज में कौन कौन सी हार्ट साउंड सुनने को मिलती है। तो यहाँ पर देखिए मेनली 5 रीजन हैं। पहला है देखिए एओर्टिक एरिया, दूसरा है पल्मोनिक एरिया, तीसरा है अर्थ पॉइंट, चौथा है ट्राइकस्पिड एरिया और पांचवा है मिट्रल एरिया। तो जो एओर्टिक एरिया है वो स्टर्नम के राइट साइड में है। ये राइट साइड है और ये लेफ्ट साइड है। तो एओर्टिक एरिया राइट ऑफ स्टर्नम, स्टर्नम के राइट साइड में है और सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस में है। इंटरकोस्टल मतलब के रिब्स के बीच में। तो यहाँ पर देखिए ये पहला इंटरकोस्टल है, ये दूसरा इंटरकोस्टल एरिया है, ये तीसरा इंटरकोस्टल एरिया है, ये चौथा और ये पांचवा इंटरकोस्टल एरिया है। तो एओर्टिक एरिया को छोड़कर ये सभी एरिया स्टर्नम के लेफ्ट साइड में है, सभी लेफ्ट साइड में है। तो यहाँ पर सेकंड आता है पल्मोनिक एरिया। तो ये भी देखिए स्टर्नम के लेफ्ट साइड में है और सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस में है। तो एओर्टिक एरिया और पल्मोनिक एरिया ये दोनों के दोनों सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस में है। लेकिन एओर्टिक एरिया जो है वो राइट साइड में है, जबकि पल्मोनिक एरिया है स्टर्नम के लेफ्ट साइड में। जबकि तीसरा पॉइंट जिसको हम अर्थ पॉइंट के नाम से जानते हैं ये थर्ड इंटरकोस्टल स्पेस में है। जबकि ट्राइकस्पिड एरिया ये फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस में है। जबकि मिट्रल एरिया फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस में है, जो कि लेफ्ट साइड में मिड क्लेविकुलर लाइन पर है। तो ये होती है देखिए हमारी क्लेविकल बोन। तो क्लेविकल के देखिए मिड में है बिल्कुल, तो इसी वजह से इसको बोल दिया है मिड क्लेविकुलर लाइन। तो यहाँ पर चेस्ट रीजन में इन एरियाज में हम स्टेथोस्कोप की हेल्प से हार्ट साउंड को मेजर कर लेते हैं, हार्ट साउंड को सुन लेते हैं। अब हार्ट साउंड को डिस्कस करने से पहले जान लेते हैं हार्ट के बाल्ब के बारे में। तो यहाँ पर देखिए मेनली 4 बाल्ब दिखाए गए हैं। तो यहाँ पर ये देखिए ये होता है पल्मोनरी बाल्ब, जबकि यहाँ पर ये होता है देखिए एओर्टिक बाल्ब। अब बात कर लेते हैं ट्राइकस्पिड बाल्ब और मिट्रल बाल्ब के बारे में। तो ट्राइकस्पिड और मिट्रल बाल्ब को हम देखिए बाइकस्पिड बाल्ब के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि मिट्रल बाल्ब में देखिए 2 कस्प हैं, पहला कस्प ये, दूसरा कस्प ये। जबकि देखिए ट्राइकस्पिड, ट्राई मतलब होता है 3, तो यहाँ पर देखिए 3 कस्प दे रखे हैं, पहला, दूसरा और तीसरा। तो ये हार्ट की है देखिए राइट साइड और ये हार्ट का है लेफ्ट साइड। तो हार्ट के राइट एट्रियम और वेंट्रिकल्स के बीच में पाया जाता है ट्राइकस्पिड बाल्ब, जबकि हार्ट के लेफ्ट एट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में पाया जाता है मिट्रल बाल्ब या बाइकस्पिड बाल्ब। अब यहाँ पर जान लेते हैं हार्ट के नॉर्मल साउंड के बारे में, जिसको हम S1 और S2 के नाम से जानते हैं। तो S1 जब साउंड प्रोड्यूस होता है तो इसको हम लब साउंड के नाम से जानते हैं, जबकि S2 साउंड को हम डब के नाम से जानते हैं। तो यहाँ पर देखिए जब मिट्रल मतलब कि बाइकस्पिड और ट्राइकस्पिड बाल्ब ये दोनों बंद होते हैं, क्लोज होते हैं, तो हमको लब साउंड सुनाई पड़ती है। जबकि देखिए एओर्टिक और पल्मोनिक अगर बाल्ब क्लोज होते हैं तब हमको यहाँ पर S2 साउंड मतलब कि डब साउंड सुनाई पड़ती है। तो यहाँ पर देखिए ट्राइकस्पिड एरिया में और मिट्रल एरिया में मतलब कि फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस में और फिफ्थ इंटरकोस्टल के मिड क्लेविकुलर लाइन पर यहाँ पर S1 साउंड प्रोड्यूस होती है, मतलब कि इस एरिया में लब साउंड सुनाई पड़ेगी। जबकि देखिए एओर्टिक एरिया और पल्मोनरी एरिया में मतलब कि सेकंड इंटरकोस्टल के राइट साइड में और सेकंड इंटरकोस्टल के लेफ्ट साइड में यहाँ पर S2 मतलब कि डब साउंड सुनाई पड़ेगी। तो अगर स्टेथोस्कोप को हम यहाँ पर रखते हैं तो हमें डब साउंड सुनाई पड़ती है, जबकि स्टेथोस्कोप को इस रीजन में हम यहाँ पर रखते हैं तो यहाँ पर लब साउंड सुनाई पड़ेगी।